बच्चों में कफ एंड कोल्ड होना तो कॉमन बात है, बट हर बार उन्हें कफ सिरप देना या एंटीबायोटिक देना ये उनकी हेल्थ के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। नेचुरोपैथी में ऐसे बहुत सारे तरीके हैं, जिनमें एक है कलर थेरेपी। सिर्फ 3 पॉइंट लगाकर आपको इसमें आराम भी मिल सकता है। तो फर्स्ट पॉइंट लगेगा हमारा इंडेक्स फिंगर में टुवर्ड्स थंब, याद रखें थंब साइड पर। पेंसिल को स्टार्टिंग पॉइंट पर रखिए, ड्रैग करते हुए नीचे लेकर आइए। जहाँ पे आपकी पेंसिल रुक जाएगी वहीं पे आपको रेड कलर का डॉट लगाना है। सेकंड पॉइंट लगेगा फर्स्ट जॉइंट के स्लाइटली नीचे की तरफ, यहाँ पर भी आपको रेड कलर लगाना है। थर्ड पॉइंट लगाएंगे आप आपके थंब के आउटर साइड पे, यहाँ पे आपको लगाना है ग्रीन कलर। ये कलर टोटली सेफ है, आप इन्हें डे लाइट में लगाइए, बट समर सीजन में इसे लगाना टोटली अवॉइड कीजिए।